हेलो फ्रेंड्स। फिर आज हम चेक करने जा रहे हैं अपनी Hyundai Ion गाड़ी का सेंटर लॉक। ये जब हम स्टार्ट कर रहे हैं तो इसमें एक नॉर्मल अनोइंग सी साउंड आ रही है, तो हम चेक करके देखते हैं कि ये साउंड कैसी है और इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो जैसे देख रहे हैं ये चाबी है, मैं इसको रिमोट से अभी अनलॉक कर रहा हूँ। अनलॉक है गाड़ी, अब लॉक कर रहा हूँ। ये जो चीप सी साउंड आ रही है ना, ये आ रही है इसमें प्रॉब्लम, और ये लेफ़्ट साइड से आ रही है। डोर हमारे वर्किंग कर रहे हैं पर आवाज़ ज़्यादा आ रही है, तो हम उसको आज चेक करेंगे कि कैसे ठीक कर सकते हैं। इसको खोलने के लिए एक तो हमें ये लीवर खोलना पड़ता है, विंडो एडजस्टिंग वाला जो लीवर है, इसको खोलने के लिए ये बाहर को आता है। तो ये मैनुअल शेयरिंग के लिए जो काम करता है ये है। और ये हमारा एक ये स्क्रू खोलना पड़ता है, और यहाँ पे एक स्क्रू ये है जैसे कि आप देख रहे हैं, और दूसरा ये है। ये दो स्क्रू खोल के फिर पैनल खुलेगा। आप ये चीज़ें खोल के तभी ट्राई करें। वैसे जैसा भी देख रहे हैं, ये पैनल का मैंने ये चीज़ खोल दी है, यहाँ से ये हैंडल निकाल दिया और ये इसका नट खोल दिया। ये तीन चीज़ें ज़रूरी है खोलनी। यहाँ पे दो स्क्रू है, एक ये खोल के अब मेरा ये रेडी टू ओपन हो गया। अब मैं इसको निकालने जा रहा हूँ। अब मैं ये पैनल निकालने जा रहा हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसके सारे लॉकिंग रहते हैं, लॉक्स क्लिप रहती है। ये निकालने के बाद आपको ये ध्यान रखना है ये। अब उसके बाद निकालते हुए आपको ये दिखाता हूँ मैं। इधर एक ना यहाँ पे ये अरेंजमेंट है जिससे मेरा हैंड से ये ऑपरेट होता है। इसके पीछे एक लीवर रहता है, उसको अनलॉक करके लॉक करना है। ये आपको यहाँ से सही दिखेगा, वो चीज़ जो है जैसा आप देख रहे हो वो चीज़। अभी मैंने इसका पैनल निकाल लिया है। अब मैं इसकी सीलिंग निकालने जा रहा हूँ। ये सीलिंग निकाल के इसकी मोटर चेक करते हैं। ये सीलिंग साइड करके अब मैं दिखाता हूँ आपको ये मोटर कहाँ लगी हुई है। इसकी मोटर ये लगी हुई है, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मोटर लगी हुई है मेरी। अब इसको मैं खोल के चेक करता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। जब भी ये मोटर खोलने के लिए आपको ये दो स्क्रू जो दिख रहे हैं, इसको खोल के फिर आपको ये लीवर निकालना पड़ेगा उसमें से। मोटर में ये लीवर लगा रहता है, वो खोल के हम फिर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। अभी जैसा कि देख रहे हैं, मैंने ये इसकी लेफ़्ट हैंड साइड की ये डोर मोटर खोल ली है, और मुझे खोल के पता लगा कि ये टूटी हुई है इसका ये पोर्शन। तो इस करके में भी आवाज़ आ रही है। आप जैसा देख सकते हैं, मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ। ये पोर्शन टूटा हुआ है मेरा। अब मैं इस गाड़ी को लॉक अनलॉक करके दिखाता हूँ। अभी मैं गाड़ी को लॉक अनलॉक कर रहा हूँ, ये जैसा कि देख रहे हैं। ये जैसा आप देख रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा चीप साउंड कर रहा है। इसका रीज़न ये है, ये इसका ब्रैकेट टूट गया है। इसके ये सपोर्ट रहता है जो ये स्पेस बढ़ गया है इसमें। ये रैक एंड पिनियन अरेंजमेंट है, और वो स्लिप मार रहा है। तो अभी इसको रिप्लेस, एक तो इसको ठीक करने का तरीका ये, मैं रिप्लेस करवा के परमानेंट ठीक हो जाएगा। पर अभी मैं इसको प्रेस करके देखता हूँ कि इसको होने से ठीक हो रहा है कि नहीं। अभी ये मैंने प्रेस किया, अब मैं लॉक अनलॉक करके देखता हूँ। अभी ठीक है ये, आप जैसा कि देख रहे हैं, यानी कि उसी चीज़ की प्रॉब्लम है। तो मीनवाइल मुझे इसको रिप्लेस तो कराना पड़ेगा, पर अभी मैं फ़िलहाल इसमें केबल टाई लेके इसको केबल टाई से अच्छी तरह टाइट करके एक बार लगा के देखता हूँ कि अगर मुझे प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो जाती है तो वेल एंड गुड। अभी जैसा कि आप देख रहे हैं, इसको मैंने ये केबल टाई लगा के इसको थोड़ा सा टाइट करने की किया हुआ है, ये टाइट हो गया है। और अब इसको मैं लॉक अनलॉक करके चेक करता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि नहीं। ये मैंने लॉक अनलॉक किया, ये लॉक जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरा ठीक हो गया। ये केबल टाई आपको बाज़ार में 2 रुपये या मैक्सिमम 5 रुपये की मिल जाएगी। वैसे तो 1 रुपये की एक आती है। या कुछ भी ऐसे टाइटनिंग अरेंजमेंट लगा के आप कर सकते हैं, पर मैं सजेशन यही दूंगा इसको रिप्लेस करा के फ़ायदा है, क्योंकि बार बार पैनल डोर खोलना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है थोड़े दिन बाद लूज़ हो जाए और दोबारा प्रॉब्लम आए। तो फ़िलहाल मैंने ये किया हुआ है, अब आगे देख।
अभी मेरे काम करने के बाद ये मैं रिमोट से चेक कर रहा हूँ, ये देख रहे हैं लॉक अनलॉक करके ये मेरा सही काम कर रहा है और आवाज़ चली गई है। इतनी खतरनाक आवाज़ थी, साथ में बंदा जो बैठा होता था वो तो डर ही जाता था एकदम से। कई बार खुद को ही लगता था, हमें पता होता था हालांकि ये आवाज़ आ रही है, फिर भी डर लगता था। अब मेरी ये ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल लॉक और अनलॉक हो रहा है। ये इसका लीवर है। सारे डोर काम कर रहे हैं और कोई आवाज़ नहीं। ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गई है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो और तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके अपना सजेशन ज़रूर बताएं। थैंक यू गाइस।